अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने भी कभी ये गलती नहीं करनी। जब भी आपकी बाइक के इंजन में से हल्की फुल्की कोई गैर ज़रूरी आवाज़ आपको आए तो फ़ौरी तौर पे आपने किसी एक्सपर्ट को चेक करवाना है, अपने किसी करीबी मैकेनिक को चेक करवाना है जिस पे आपको इत्मीनान हो, जो अच्छा कारीगर हो। उसकी वजह ये है कि हमारे पास जो बाइक आई है CG15 बाइक है, और हमने जब इसको खोला है तो इसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो गया है। इसके वाल टेढ़े हो गए हैं, और टेढ़े हुए हैं एक छोटी सी गलती की वजह से। इसके जो इंजन से गैर ज़रूरी आवाज़ आ रही थी और भाई ने लापरवाही से उसको ऐसे ही चलाते रहे, और आखिर क्या हुआ कि बाइक जो है वो इंजन ब्रेक हो गया, यानी कि इंजन रुक गया, इंजन का प्रेशर ख़त्म हो गया। और अब जब बाइक को खोला तो उसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो गया है इसका। तो इसमें बताने का मकसद ये है कि जब भी किसी किस्म की कोई गैर ज़रूरी आवाज़ आ जाए तो बाइक को फ़ौरी तौर पे मैकेनिक को चेक करवाना चाहिए। अगर थोड़ा काम है तो उसमें करवा के ज़्यादा बड़े नुकसान से बचा जाए। तो आइए यहाँ पे हमारे पास जो बाइक है इसको चेक करवाते हैं। ये CG15 की बाइक है। इसको हमने मुकम्मल तौर पे फ़िट कर लिया है। हेड और सिलेंडर का काम इसका कर दिया है। केम को हमने चेक करके इसको फ़िट कर दिया है। में मसला ये आया है कि इसका पुश राड ख़राब हुआ, पुश राड आगे से टूट गया। इसका पुश राड टूटने की वजह से ये बाइक आवाज़ कर रही थी। इसके कचरे जो हैं वो केम गरारी के अंदर आ रहे थे। केम गरारी को हमने अंदर से साफ़ किया है। वहाँ पे भी जो इंजन पीस है वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो कचरे आए हुए थे, उनकी वजह से इस टापे पे भी निशान आए हुए हैं, ये देखें। तो अब सारा काम हमने कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पे हमने यही इस चीज़ का ख्याल रखना होता है कि बाइक की मेंटेनेंस टाइम पे करवाएंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि हमें बड़े नुकसान का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो इसके पुश राड ख़राब हुए, पुश राड टूटे, उनकी वजह से हमारा रिंग पिस्टन जो है वो ख़राब हो गया है। यहाँ पे वाल लगा और वाल टेढ़ा हो गया। वाल हमें नए डालने पड़े, रिंग पिस्टन नया डालना पड़ा। ये देखें, वाल टेढ़ा हो गया, प्रेशर ख़त्म हो गया, इंजन बिल्कुल बेजान चल रहा था। और ये टूटने की वजह से इंजन से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक किस्म की आवाज़ आ रही थी। तो ये अब हमने सारा काम कंप्लीट कर दिया है। तो पुश राड जो है अब इसमें नए डालने हैं, रिंग पिस्टन वगैरह हमने वाल वगैरह नए डाल दिए हैं, सीले वगैरह मुकम्मल कर दिया है। तो अब हम क्या करना चाह रहे हैं कि हम इसमें पुश राड कोई अच्छी क्वालिटी के डालें, जिस तरह के क्राउन के राड हमको अच्छी क्वालिटी के पूरे एतमाद वाले मिल जाते हैं। ये राड जो है आम रूटीन में बाज़ार से जो है मिलते हैं वो जल्दी ज़्यादातर टूट जाते हैं। ये यहाँ पे ये जो गोलियाँ लगी होती हैं ये घिस जाती हैं या ये टूट जाती हैं यहाँ से, जिस तरह ये इस राड में मसला आया है। तो हमने क्राउन के राड लिए हैं, तो क्राउन के राड इसमें डालने लगे हैं हम। और इसकी क्वालिटी भी मैं आपको चेक करवा दूं कि बेहतरीन क्वालिटी में बड़ी अच्छी जो साइज़ होते हैं, इनके साइज़ भी अच्छा होता है। ये देखें, जो पुराना राड है वो टूट के छोटा हो गया है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक आवाज़ आई। और ये इसके ऊपर से रॉकर उतर गया था, रॉकर से ये नीचे निकल गया था बाहर, जिसकी वजह से वाल टेढ़े हुए। तो अब हमने ये न्यू डाल देने हैं। तो न्यू डाल के इनकी एडजस्टमेंट वगैरह करनी है, और थोड़ी देर बाइक को स्टार्ट रखेंगे। स्टार्ट रखने के बाद हम इसमें दोबारा से इसकी टैपर की एडजस्टमेंट वगैरह कर लेंगे। तो राड को फ़िट करने का तरीका यही होता है कि हम अपनी बाइक में आराम से जो है राड इस तरह नीचे उतारेंगे कि हमारा जो राड है वो रॉकर के ऊपर जाके टिक जाए। आपको तसल्ली हो जाए तो फिर इसको छोड़ना है। तो इसी तरीके से ये वाला राड भी डालना है। ये बाज़ औक़ात अगर जल्दबाजी में नीचे गिर जाते हैं तो उसके लिए हमें इसका सिलेंडर दोबारा खोलना पड़ता है। सिलेंडर मुकम्मल खोल के फिर ये बाहर निकलेगा, खाली हेड खोलने से भी बाहर नहीं निकलेगा। और बाकी की इसकी जो हमारी रॉकर असम्बली वगैरह है ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे रॉकर में इस साइड पे निशान आए हैं थोड़े बहुत, तो लेकिन इनका कोई ख़तरा नहीं है। ये हमने यही असम्बली हमने यही यूज़ करनी है इसमें। तो रॉकर असम्बली लगाते हुए हम यहाँ पे डावल लगा लिया करते हैं। डावल न्यू मॉडल के, जो यूरो मॉडल के ये जो रॉकर असम्बली होती है इसमें यहाँ पे डावल आते हैं। तो इन डावल को सामने हमने लगा के तो बड़े आराम से जो है ये फ़िट कर देने होते हैं। इस तरीके से आराम से हमने डावल वाली जगह में जब बिठाएंगे तो हमारे ये पुश राड जो हैं अपनी जगह में बैठ जाएंगे। अभी हमने इसके 12 नंबर के बोल्ट लगाने हैं। बोल्ट टाइट करने के बाद हम ये जो इसकी एडजस्टमेंट है उसमें 3-4 किकें मारेंगे। पहले खाली किकें 3-4 मार के बग़ैर प्लग के, तो फिर हमने इसके टैपर एडजस्ट करने होते हैं। लो भाई, रॉकर असम्बली के हमारे बोल्ट यहाँ पे टाइट हो गए हैं। अब हमने
टैपट की एडजस्टमेंट करनी होती है। जैसा कि आपको मालूम है कि यूरो मॉडल के टैपट जो है वो हम 0.08 से या 0.010 की गेज से करते हैं, लेकिन बाइक को एक दफ़ा स्टार्ट करना है, फिर हमने इनको फ़िक्स करना है टैपट गेज के साथ। लेकिन उससे पहले हमने हल्की हल्की प्ले रख के इनको सेट करके बाइक को चलाना है, स्टार्ट करना है। तो अभी देखें यहाँ पे हमारा जो मैग्नेट है वो डांसिंग पोजीशन पे है, यानी हमारी जो ये फॉलोवर हैं ये डांसिंग पोजीशन पे हैं। तो हमने इसको घुमा के दोबारा से लाना है वापस उसी निशान पे। तो ये हमारा जो है बिल्कुल फ्री पोजीशन पे आ गया। अभी हमने यहाँ पे चेक करना है, इसमें हल्की हल्की प्ले होनी चाहिए। हल्की हल्की प्ले रख के हमने बाइक को स्टार्ट करना है। इनमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है। हम इनको एडजस्ट करते हैं, फिर हम 2-3 किकें लगाएंगे, उसके बाद फिर दोबारा से चेक करके बाइक को स्टार्ट करेंगे। आम रूटीन में जो है वो फ़िक्स करने होते हैं ये टैपट हमें गेज के साथ। अभी हमने फ़िलहाल ये करने हैं आर्जी तौर पे। हल्की हल्की इनमें प्ले छोड़ देंगे, इस तरह छोड़ दें, या गेज भी अगर इसमें आप लगा के चेक कर लेंगे तो कोई मसला नहीं है। ये देखें, ये 0.08 की गेज है हमारे पास, इससे आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने गेज से टैपट को हल्का सा प्ले रख के छोड़ देना है। इस साइड से भी चेक कर लेते हैं। यहाँ भी हल्की सी प्ले आ गई है, मतलब गेज के मुताबिक ही है। तो ये देखिए जी, यहाँ पे हमारे गेज के मुताबिक हो गए हैं टैपट। और अब हमने 2-3 किकें खाली इसमें लगानी है ताकि हमें एक दफ़ा अंदाज़ा आ जाए कि दोबारा ये लूज़ तो नहीं होंगे। लगाएं देखिए। अभी देखें यहाँ पे हमारी बाइक में प्रेशर जो है बिल्कुल बेहतरीन बन गया है। तो 2-4 किकें लगाने से हमें ये अंदाज़ा आ जाएगा कि हमारी टैपट जो है वो लूज़ तो नहीं है। दोबारा एडजस्ट करने तो पड़ेंगे स्टार्ट करने के बाद, लेकिन अगर कम ज़्यादा होते हैं तो फिर उन्हें हम अभी सेट करेंगे, उसके बाद टैपट कवर लगा के बाइक को स्टार्ट करेंगे। भाई अभी किक लगाने के बाद जब मैग्नेट को टॉप पे किया है तो यहाँ पे ये देखें, ये वाला बिल्कुल लूज़ हो गया है और ये वाली साइड जो है थोड़ी सी टाइट हो गई है। तो अब हमने ये भी दोबारा से एडजस्ट करके फिर इसमें टैपट कवर लगाते हैं। किक लगाएं। लगी बाइक हमारी स्टार्ट हो गई है। अभी क्योंकि टैपट हमने नरम रखे हैं, थोड़ी देर चलेगी बाइक, टैपट अपनी जगह बना लेंगे, तो फिर उसके बाद हमने इसकी जो है ना सेटिंग दोबारा से करनी है। दूसरी साइड में आ जाए। भाई बाइक हमारी बिल्कुल स्मूथ चल रही है, टैपट की हल्की हल्की आवाज़ है, बाकी फ्रेम की गिरारी वगैरह जो है वो ठीक है, कोई किसी किस्म का मसला यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है। तो बाकी अल्लाह खैर करे ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। साउंड वगैरह मज़ीद चलेगी तो बेहतर बन जाएगा। तो इस तरीके से हमने अपनी बाइक का मसला हल करना है, लेकिन उस मसले से पहले जो मैंने आपको पहले बात बताई है, कोशिश वही करनी है। मैकेनिक भाई हो, अगर कोई कस्टमर की आवाज़ कर रही हो बाइक तो उसको ज़रूर बता दें, और अगर कोई हमारा दोस्त हो तो उसको चाहिए कि अपनी बाइक टाइम पे चेंज करवाएं, ताकि आपको ज़्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।